दोस्तों रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल गवर्नमेंट जॉब्स ज्ञान पर। दोस्तों एक बार फिर से हम आपके लिए इंडियन रेलवे की नई भर्ती की अपडेट लेके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रेलवे के अंतर्गत ये बड़ी भर्ती निकली है। पोस्ट है इसमें स्टेशन मास्टर, गुड्स कार्ड, एएलपी, टिकट क्लर्क, जूनियर इंजीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर ट्रांसलेटर, ट्रेन क्लर्क और भी पद है जो हम आपको नोटिस से दिखाएंगे। इस भर्ती के लिए 10वीं 12वीं डिग्री डिप्लोमा धारक अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और जो बाकी की जानकारी है वो पूरी जानकारी देंगे, और साथ साथ कैसे आप इसकी नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो और कैसे अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो, ये जानकारी भी हम आपको पूरी देंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को कंप्लीटली देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों बिना कोई वक्त कमाए शुरू करते हैं इंडियन रेलवे भर्ती की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, इंडियन रेलवे ने एक बार फिर से नया नोटिस जारी किया है, जिसके तहत यहाँ पर स्टेशन मास्टर, गुड्स कार्ड, एएलपी, टिकट क्लर्क, जेई क्लर्क कम टाइपिस्ट, जूनियर ट्रांसलेटर, ट्रेन क्लर्क और भी अदर खाली पदों को भरने जा रहे हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 529 है। लेवल 2, 3, 5 और 6 के अंतर्गत अलग अलग पोस्ट के लिए सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। योग्यता की बात की जाए तो 10वीं 12वीं आईटीआई डिग्री और डिप्लोमा धारक अप्लाई कर सकते हैं। 42 वर्ष मैक्सिमम जनरल कैंडिडेट के लिए आयु सीमा है, जबकि 45 वर्ष ओबीसी कैंडिडेट के लिए है, 47 वर्ष एससी एसटी कैंडिडेट के लिए है। कोई भी शुल्क आपको इस भर्ती के लिए जमा नहीं करना होगा। सिलेक्शन होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट और स्किल टेस्ट के आधार पर। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। यूपी जॉब लोकेशन है rrcld.org पोर्टल से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, जो कि स्टार्ट हो चुके हैं 21 अक्टूबर 2019 से। लास्ट डेट 20 नवंबर 2019 है। तो चलिए दोस्तों इसकी नोटिफिकेशन की पीडीएफ चेक कर लेते हैं, जो कि हम यहाँ पर डाउनलोड कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट वाइज यहाँ से आप सैलरी और जो बाकी की जानकारी है वो चेक कर सकते हो। जैसे कि स्टेशन मास्टर के लिए 4200 यहाँ पर सैलरी के लिए ग्रेड पे है। सैलरी लेवल 6 के अंतर्गत प्रोवाइड की जाएगी। इसमें रिजर्व कैटेगरी के लिए 3 पद है, एससी के लिए 1 है, एसटी के लिए नहीं है, ओबीसी के लिए भी 1 पद है, तो टोटल 5 पद है। डिग्री धारक इस कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गुड्स कार्ड पोस्ट के लिए यहाँ पर 2800 ग्रेड पे रहने वाला है। 53 टोटल वैकेंसीज है। डिग्री धारक अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट लोको पायलट के लिए 10वीं 12वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। 50 खाली पद है, 1900 ग्रेड पे है इसमें। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए 2800 ग्रेड पे है। टोटल 51 वैकेंसीज है। डिग्री धारक अप्लाई कर सकते हैं। सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क पोस्ट के लिए 2800 ग्रेड पे है। जी हाँ दोस्तों, 59 यहाँ पर खाली पद है। डिग्री धारक अप्लाई कर सकते हैं। कमर्शियल कम टिकट क्लर्क पोस्ट के लिए 104 यहाँ पर खाली पद है। 12th पास अप्लाई कर सकते हैं। जो जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की पोस्ट है इसके लिए 66 वैकेंसीज है। 12th पास अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेंस क्लर्क के लिए यहाँ पर 9 खाली पद है। 12th पास अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर ट्रांसलेटर के लिए मास्टर डिग्री होल्डर अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए 10 यहाँ पर खाली पद है। जेई या मैकेनिकल वर्कशॉप के लिए यहाँ पर 5 खाली पद है, इसके लिए 3 साल का डिप्लोमा इंजीनियरिंग में होना चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसी तरह यहाँ पर जेई के लिए अलग अलग ट्रेड वाइज यहाँ से आप वैकेंसी चेक कर सकते हो। सभी के लिए अलग अलग वैकेंसीज दी गई है और साथ साथ क्वालिफिकेशन की जानकारी दी गई है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात की जाए तो 529 खाली पद है, जिनके लिए यहाँ पर आपसे ऑनलाइन आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। आवेदन शुल्क भी आपको इस भर्ती के लिए जमा नहीं करना होगा। जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, जिनको फॉलो करने के बाद आप सिंपली ऑनलाइन आवेदन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मोड ऑफ एप्लीकेशन के बारे में आप यहाँ से स्टेप बाय स्टेप पूरे यहाँ से लिंक और साथ साथ यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, ये आप रीड कर सकते हो। इनकी मदद से आप सिंपली अप्लाई कर सकते हो। जैसे आप इस पेज को स्क्रॉल डाउन करोगे तो सिलेक्शन से रिलेटेड भी जानकारी दी गई है, जो आप यहाँ से रीड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अप्लाई करने से पहले आपको ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ पूरा पढ़ना अनिवार्य है। इसको पूरा पढ़ने से आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। साथ साथ दोस्तों, अगर आपको भी ये नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन प्लस फर्स्ट कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, और हमारे इस पेज पर विजिट करके इस पेज के एंड में आप देख सकते हो ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ का लिंक दिया गया है। जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो इसकी नोटिफिकेशन की पीडीएफ ओपन हो जाएगी, जिसको आप सिंपली इसे डाउनलोड कर सकते हो। और साथ साथ दोस्तों, यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन का लिंक भी दिया गया है। जैसे आप अप्लाई ऑनलाइन के लिंक पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसका ऑनलाइन पोर्टल ओपन हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो क्लिक टू लॉगिन के टैब पर क्लिक करके आपको लॉगिन करने के बाद ऑनलाइन फॉर्म फाइनली सबमिट कर देना होगा। अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको रजिस्ट्रेशन की टैब पर क्लिक करना होगा। जैसे आप रजिस्ट्रेशन की टैब पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये न्यू पेज ओपन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म का ये पूरा स्ट्रक्चर यहाँ पर ओपन होगा, इसको आपको फिलअप करना होगा और बाद में आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हो।
तो दोस्तों ऐसे आप इस भर्ती के लिए अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो, ऐसे आप इसकी नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी भी अपडेट अपलोड करते हैं।